एक प्यारा हाथी महत, वो एक सरसब्ज हरे भरे जंगल में खड़ा है। इसके साथ एक शरारती बंदर चंदू है जो दरख्त की शाखों से झूल रहा है। दोनों जानवर मुस्कुरा रहे हैं और बहुत दोस्ताना लग रहे हैं। उनके अर्ध गिर्द ऊंचे दरख्त और रंग बिरंगे फूल हैं। एक घने जंगल में शदीद बारिश का मंजर। महत, प्यारा हाथी जो कि एक बड़ा फुल्फी बाल, बड़ी नीली आंखें, सुर्ख टी शर्ट और नीली निकर पहने हुए है, एक बड़े दरख्त की पनाह की तरफ भाग रहा है। इसके साथ शरारती बंदर चंदू है। जंगल सरसब्ज है, बारिश के कतरे गिर रहे हैं और आसमान बारिश की वजह से तारीक हो चुका है। महत एक दरख्त के नीचे उदास खड़ा है क्योंकि उसने देखा कि इसका पसंदीदा दरख्त गिर गया है। जंगल नम है, टूटी हुई शाखें और पत्ते बिखरे हुए हैं। चंदू बंदर महत के साथ खड़ा है, परेशान नजर आ रहा है और इसे तसल्ली दे रहा है। चंदू बंदर अपनी लंबी दम से दरख्त की शाख से झूल रहा है ताकि दरख्त के तनों को हिला सके, जबकि महत देख रहा है चंदू मुकम्मल तवानाई से भरपूर है और गिरे हुए दरख्त की शाख उठाने में मदद करने की कोशिश कर रहा है, जबकि महत मुतासिर और खुश नजर आ रहा है। महत, प्यारा हाथी और चंदू बंदर जंगल में एक नया दरख्त ढूंढ लेते हैं। महत खुशी से मुस्कुरा रहा है और चंदू दरख्त के अर्ध गिर्द छोड़ रहा है। जंगल पर सुकून है, दरख्तों से धूप छन रही है और नया दरख्त ऊंचा और हरे भरे पत्तों से भरा हुआ है। महत और चंदू बंदर अपने नए पसंदीदा दरख्त के नीचे जंगल में खुशी से खेल रहे हैं। दोनों मुस्कुरा रहे हैं और खुश नजर आ रहे हैं। इनके अर्द गिर्द